ਸਾਡੀ ਦੁਕਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਕਰੀਬਨ 2000 ਦਾ ਮਾਲ ਹੀ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਆ ਗਏ। ਤੁੰਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਦੋਸਤ ਵੀ ਸਾਕੂ ਮਿਲਣ ਆਏ ਧਿਆਨ ਤਿੰਨੇ को स्पेशल लेमन वाला जूस टेस्ट करवाए से तो बिल्कुल ही ओके रिपोर्ट दी है कि वाला टाइम है देहात जो पेंडी आई है तो उमैर खान शाह पर ही भरवेंदा बैठे हुआ क्या था मेरी फेवरेट है तो मैं को अलहदी कर रही हो तो बाकी वाला ही था इकट्ठे खा दिया। आज मोटरसाइकिल दी हालत इवें थई पी जो बिगाल कहना आई सारा मिट्टी नाल लिम जा पिया महीना एक थी गई धोवाया कहन मीत मैं क्या जी कोई धोवा मत वाला मैं उड़ही तरवाना थी ला गया सीधा ओके सर्विस पंप ते थई अपना मोटरसाइकिल में ला रही तो मैं यक्का मोटरसाइकिल धोवेंदा था इथा और ना चंगा दोना के सर्विस पंप दे उत्ते तो फुल प्रोटोकॉल मिलसी थी इथा एसी वगैरह ही लगा पे कस्टमर दे बाण वास्ते ते क्लीन ते सिराने ही लगे पन वे हुन जे तक मोटरसाइकिल धोवेंदे मैं के तो बाकी माहौल ही ज्यादा दिखाल गी ना ते इथा शैम्पू वगैरह नाल मोटरसाइकिल धोनन वे बाकी इथा कूलर पखा ही लगा पाए जड़ा एसी ते ना बाण चाहे इथा बाय करेंदे लोकेशन दी गाल कीती वने सीधा मोटरसाइकिल मार्केट जो हाउस होंदे पिछली गली दे विच ओके सर्विस पंप लगा पाई थई हाथ मेरी वीडियो दिखले सो तो स्पेशल डिस्काउंट ही मिलवे सर्विस पंप दा ना ओके वे मोटरसाइकिल ही मेरा बिल्कुल कर लीता ने ओके तो बाकी इथो कौन कौन धोवेंदा रहंदे मोटरसाइकिल आधा आ गया हम सीधा अपनी दुकान दे उत्ते बाकी ये दोस्त भी सारे फॉलोअर हैं पे जड़ा के स्पेशल असा के जूस पीवण आए ध्यान तिना को जूस ही टेस्ट करवाए से मगरिब दा टाइम असा दुकान वगैरह अपनी कारगी दी बंद वाला रवाने थी पियो घर दो तो बाकी अल्लाह हाफिज थी गया सारियां को मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग।